अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मी डाइटिशियन। जिस वजह से कि सर्दी आने वाली हैं, बहुत से लोगों को खांसी गला खराब की शिकायत रहती है। आज जो मैं आपके साथ रेमेडी शेयर करूंगी वो कफ एंड सोर थ्रोट के लिए है। आपने 1 कप वाटर में 2 लौंग, 1 इलायची, दालचीनी का 1 इंच का टुकड़ा, 2 साबुत काली मिर्च, हाफ इंच का मुलट्ठी का टुकड़ा डाल के 2 से 3 मिनट तक इसको बॉईल करें। उसके बाद इसको स्ट्रेन करके कप में डाल लें। कप में डालने के बाद आप इसमें 1 टीस्पून हनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कफ के लिए बहुत मुफीद रेमेडी है।